आखिर पहाड़ों में रहने वाले स्नो लेपर्ड इतना खतरनाक क्यों होता है? चलिए जानते हैं। क्योंकि स्नो लेपर्ड के अंदर एक कला होती है, ये छुप के शिकार करने में बहुत माहिर होता है। कोई और खुद को स्नो में छुपा देता है। अगर पहाड़ियों में कभी आपके आसपास स्नो लेपर्ड छुपा होगा तो आप उसको कभी देखा ही नहीं पाओगे। जैसा कि आप इस तस्वीर में देख सकते हो, एक स्नो लेपर्ड छुपा है, लेकिन 90% लोग उसे ढूंढ नहीं पाएंगे क्योंकि यही स्नो लेपर्ड की खासियत होती है। इसी वजह से इसको अपने शिकार को करने में आसानी होती है और इनको ज्यादा ठंड में भी सर्वाइव करने से कोई दिक्कत नहीं है।